अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू आवर इंडियन पब्लिक स्कूल। मेरा नाम मोहम्मद मुन्ना मुश्ताक है और फिर हम लोग अल्फ़ाबेट सीखने वाले हैं। अल्फ़ाबेट की जो टॉपिक है आज बहुत इंटरेस्टिंग है, वो है कॉन्सोनेंट। प्यारे बच्चों, इससे पहले वाली वीडियो में हम लोग अल्फ़ाबेट के जो साउंड के अकॉर्डिंग दो किस्म हैं, एक वोवल दूसरा कॉन्सोनेंट। वोवल का बारे पढ़ लिए हैं और अभी तक अगर आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आराम से जाकर के सीरीज के अकॉर्डिंग जाकर वीडियो देख लीजिए ताकि आपको शुरू से बात समझ आए। बच्चों, आज फिर हम लेके आ गए आप लोगों का एक अल्फ़ाबेट का जो साउंड के अकॉर्डिंग दो किस्में हैं, उसका दूसरा वाला किस्म जो है कॉन्सोनेंट, जो इस वीडियो में हम लोग पूरी तरीके से जानने की कोशिश करेंगे। प्यारे बच्चों, अभी तक हमने जिससे भी सुने हैं तो यही सुने हैं कि ए, ई, आई, ओ, यू को छोड़कर बाकी तमाम लेटर्स को कॉन्सोनेंट कहा जाता है। ठीक है प्यारे बच्चों, वो एक एग्जांपल है। उसका डेफिनेशन क्या है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए। देखिए, मैंने आपको डेफिनेशन लिखा, वॉइस साउंड ब्लॉक्ड बाय द टंग, टीथ, थ्रोट एंड लिप्स। मैंने वोवल में क्या समझाया था कि जब हम किसी लेटर्स को बगैर किसी रुकावट के, जैसे रुकावट क्या है, किसके जरिए, ब्लॉक टंग के जरिए, टीथ के जरिए, थ्रोट के जरिए एंड लिप्स के जरिए ब्लॉक ना हो, ऐसे तमाम लेटर्स को क्या कहेंगे, हम वोवल कहेंगे। जब ब्लॉक हो किसी भी तरीके से, चाहे वो टंग के जरिए हो, चाहे वो टीथ के जरिए हो, चाहे वो थ्रोट के जरिए हो, चाहे वो लिप्स के जरिए हो, प्यारे बच्चों अगर ब्लॉक हो रहा है ना तो वो वोवल नहीं है, वो क्या, कॉन्सोनेंट है। प्यारे बच्चों, अब जितने सारे यहाँ एग्जाम्पल्स है ना, वो कॉन्सोनेंट की ही लेटर्स है। ओके, ये सब देख सकते हैं, बी, सी, डी, एफ, जी, एच, जे, के, एल, एम, एन, पी, क्यू, आर, एस, टी, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। प्यारे बच्चों, इसमें सीखने की क्या चीज़ है ना? अब जानते हैं कि इसमें सर ये कौन सी नई बात है। हाँ, नई बात है, बहुत बड़ी नई बात है यहाँ। ये है कि हम जब पी को पढ़ते हैं तो क्या ये डेफिनेशन मैच होता है? डेफिनेशन क्या करा कि जब कोई साउंड, अब साउंड का मतलब यहाँ तो हम अल्फ़ाबेट की बात कर रहे थे, हम अल्फ़ाबेट वाली साउंड लेंगे, ब्लॉक हो जाए किसके जरिए, टंग, टीथ, थ्रोट एंड लिप्स। तो जैसे हम बी को लेते हैं, बी, बी देखिए लिप्स के जरिए ब्लॉक है, बी। ओके मेरे बच्चों, अब आते हैं सी। अब बोले सर सी में तो कुछ नहीं है। अब दांत खोल के, मुंह खोल के बोलिए, खोलिए, खोल के नहीं पढ़ सकते। जैसे ए खोल के पढ़ सकते हैं, हाँ, उसके जो भी वोवेल्स हैं उसको मुंह खोल के आप अदा कर लेंगे। लेकिन कॉन्सोनेंट में किसी ना किसी तरीके से आपको ब्लॉक किया जाएगा। उसी तरीके से डी, डी देखिए ये ब्लॉक हो रहा है, डी, टंग जा करके इसमें क्या बोलता है कि ताल में जाकर अटक जाते हैं, तब उसकी आवाज निकलती है डी। उसी तरीके से पहले एफ, देखिए लिप्स आपस में चले आते हैं। हाँ, ये प्रोनाउंसिएशन सही के लिए तो हल्के से हवा आती है, वो अलग बात है, बट ब्लॉक हो रहा। जी, जी यही ब्लॉकेज है, एच ब्लॉकेज है, जे पहले ब्लॉक हो रहा है तब खुल, कभी ब्लॉक होके खुलेगा, कभी खुल के ब्लॉक होगा, लेकिन हर हाल में ब्लॉक होना है कॉन्सोनेंट लेटर्स में। ये प्यारे बच्चों जान लो। इसी तरीके से आप इसको पढ़िए, बात समझ में धीरे धीरे आ जाएगी कि जिस लेटर्स में ब्लॉक्ड हो रहा है, हमारी किसी भी माउथ का जो ऑर्गन्स है उसके जरिए, जैसे एक एग्जांपल जो दिया हुआ है भारी वाले एग्जांपल से, टंग, टीथ, थ्रोट एंड लिप्स, इसके जरिए खास करके बैक टंग के जरिए भी होता है। कभी कभार अगर सामने नहीं होता है तो बैक टंग के जरिए होता है, लेकिन इसके जरिए अगर ब्लॉक्ड होता है तो ये सारे लेटर्स कॉन्सोनेंट हैं। क्या बच्चे, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि नहीं? बिल्कुल। अब बात एक और इंटरेस्टिंग की बात, वो है प्यारे बच्चों डब्ल्यू एंड वाई। ये पिछले वीडियो पढ़ ली है कि ये सेमी वोवल है, लेकिन ये देखिए कॉन्सोनेंट लेटर में भी है, डब्ल्यू एंड वाई कॉन्सोनेंट लेटर में भी है। बहुत एक इंटरेस्टिंग बात है ये। प्यारे बच्चों, अगर वाई को हम कुछ देर के लिए वोवल नहीं मानेंगे, वोवल नहीं मानेंगे, तो ये समझ लीजिए कि कोई वर्ड
बन ही नहीं सकता। बगैर बबल का कोई वर्ड बन ही नहीं सकता। ये प्यारे बच्चे दिमाग में बैठा लीजिए, कोई भी वर्ड बनने के लिए बबल का होना जरूरी है, चाहे वो सने बबल का वाई क्यों ना हो, डब्ल्यू क्यों ना हो। प्यारे बच्चों, अक्सर तो इसका रोल कम है, वाई का रोल ज्यादा है। इसलिए मैं कह रहा हूं प्यारे बच्चों, ये छोटी छोटी बातों को जानना बहुत ज़रूरी है। अगर अभी नहीं जानेंगे तो फिर कब जानेंगे? बड़े होकर के इसको सही पढ़ने में शर्म आएगी कि अभी इसको और क्या सही करा, वक्त नहीं है, अभी सही कर लेना है। क्योंकि आपके पास एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है यूनियन पब्लिक स्कूल। यूनियन पब्लिक स्कूल के टीचर्स या उसकी टीम काफ़ी मेहनत कर रही है आप लोगों के सही एजुकेशन के लिए। तो प्यारे बच्चों, आप लोग भी साथ दें। साथ ये देना है कि आपको ये सब चीज़ बेहतरीन तरीके से नोट करना है और उसको याद करके फिर दूसरों तक पहुंचाना है। यही बस हमारे पर आप एहसान कीजिए। हम लोगों की मेहनत जो ये कर रहे हैं, ये पूरी टीम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, बस ये सोच के कि हमारे जो भी बच्चे, हमारे जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म वाला जो हमारे जो फैमिली है, जो हमारे स्कूल में आकर के बच्चे डायरेक्ट पढ़ाई कर रहे हैं, ये सारे बच्चे से हम लोग एक उम्मीद है कि हमारे बच्चे पढ़ करके फिर उस चीज़ को आगे बढ़ाएं और वो एक अच्छा पोस्ट में जाए, एक बढ़िया ऑफिसर बने, टीचर्स बने, डॉक्टर्स बने, इंजीनियर बने। ये हमारे एक मतलब बच्चों के लिए दुआएं हैं। तो प्यारे बच्चों, आप लोग अभी ये सब चीज़ मिस ना करें। आप जो गोल्डन वक्त है, इस गोल्डन वक्त को आप सही यूटिलाइज़ करें, तभी आप अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे तक जा सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, इसके लिए आप क्या करेंगे? बस याद करके आप अपने साथी को, अपने रिश्तेदार को, अपने जो भी घर के सदस्य उसको समझाएंगे, और अगर नहीं है, कोई अगल बगल में है तो उसको शेयर कर देंगे। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक कर देंगे। अगर और अच्छी लग जाए सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारे फैमिली में जुड़ जाएंगे। क्या प्यारे बच्चों, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। अब एक फिर नए टॉपिक के साथ फिर एक नए वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। शुक्रिया। खुदा हाफिज़।